इस निशानी में एक अजीब सा साउंड आ रहा था। जब हमने इसको चेक किया तो इसका ब्लोअर बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो हमने ब्लोअर को कर लिया ओपन। ब्लोअर को निकालने के लिए काफ़ी चीज़ें ओपन करनी पड़ती हैं, जैसे इसका ब्रेक पैडल ओपन करना पड़ता है, एक्सीलेटर पैडल भी ओपन करना पड़ता है और इसका ईपीएस मॉड्यूल भी निकालना पड़ता है। और देख सकते हैं ये इसका ब्लोअर का है लोकेशन। फाइनली हमने एक इसका नया ब्लोअर मंगा लिया और करते हैं इसे फिट। तो और चेक करते हैं हमारा साउंड गया कि नहीं गया। तो फाइनली हमने इसे फिट कर दिया। ब्लोअर देख सकते हैं फिट हो गया है और जितने भी हमने इसके सामान खोले थे, एक्सीलेटर पैडल और ब्रेक पैडल, हमने इसको सब फिट कर दिया और ईपीएस मॉड्यूल को भी फिट कर दिया। तो फाइनली हमने कार को किया स्टार्ट और हमारा साउंड जो है वो जा चुका है।